क्या आप भी उनमें से हो जिसको नेक क्रैक करने से बहुत आराम मिलता है, उस टाइम के लिए आपको बहुत फ्री लगता है? इसका मतलब ये है कि आपका जॉइंट में गैस बबल्स फॉर्मेशन हो रहे हैं और जिसकी वजह से आप थोड़ा-सा आपको क्रैक करने के बाद ही आपको आराम मिलता है। तो इसका और भी एक रीज़न है जो कि आपका नेक मसल्स, जो नेक मसल्स टाइट होते हैं, उसके वजह से हम लोग का नेक में जकड़ जैसे आप अनुभव होता है और आपका जो बैक का पोस्चर है, नेक का पोस्चर है, वो भी गलत होता है क्योंकि हम लोग दिन भर मोबाइल चलाते रहते हैं, बैठ के काम करते रहते हैं, उसकी वजह से हम लोगों का लाइफ़स्टाइल की वजह से ये प्रॉब्लम होता है। तो इसको बार-बार क्रैक ना करें और आपके नज़दीक के फिजियोथेरेपी सेंटर वहाँ पे जाके अपना इलाज कराएँ। थैंक यू।